हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अमेजोन से मैंने साड़ी ऑर्डर करी है। तो चलो अनबॉक्सिंग करते हैं। तो साड़ी ये काफ़ी लाइट वेटेड है, शिफॉन की साड़ी है। कलर इसका बहुत सुंदर है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। आप देख रहे हो इस तरह से पूरे थ्रेड में पैक होके आ रखी है। इस कपड़े में बहुत शाइनिंग है, इस फैब्रिक में बहुत शाइनिंग है। शिफॉन का है। प्राइस इसका 450 का मुझे अराउंड पड़ा है। काफ़ी लाइट वेटेड है। शिफॉन की साड़ी में अच्छी बात है, पहनते हैं ना आप इसको तो काफ़ी अच्छी आपको फिनिशिंग देती है। तो बहुत अच्छा ही साड़ी मुझे लगी है। होप यू मैं लाइक माई वीडियो। बाय, थैंक यू गाइज।